दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि टेक्नो स्पार्क 4 मोबाइल का लाउड स्पीकर किस तरह तब्दील करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले आपने इसका सिम ट्रे निकालना है। सिम ट्रे निकालने के बाद इसका बैक कवर खोल दे। इसके बैक कवर खोलने के दौरान इसका जो फिंगर होता है इसको नीचे जोड़ दे और इसका ये बैक कवर बाहर निकाल ले। बैक कवर खोलने के बाद इसके नीचे हिस्से के जितने भी पेज है सारे पेज खोल ले, एक भी पेज बाकी नहीं रहना चाहिए। तो दोस्तों यही कवर में आपका लाउड स्पीकर होता है। पेज खोलने के बाद इसका ये कवर हटा दे। तो ये इसका लाउड स्पीकर होता है और लाउड स्पीकर ड्रम होता है। तो ये पूरा कवर बाज़ार से ले ले और इसमें नया लगा ले। और जब ये इसी तरह से बैठ जाए इसमें तब इस पर पेच लगाने हैं। तो दोस्तों इस पर आपने वही पेच लगाने हैं जो पेच आपने इससे उतारे थे, दूसरे पेच नहीं लगाओगे, क्योंकि अगर आपने इस पर बड़े पेच लगा दिए तो ये नीचे स्क्रीन में चले जाएंगे और आपकी स्क्रीन को तोड़ देंगे। पेच लगाने के बाद इसकी बैटरी को कनेक्ट कर दे। और इस पर बैक कवर बिल्कुल सीधा रखकर साइडों से थोड़ा सा जोर दे दे तो ये खुद ब खुद फिट हो जाएगा, ज़्यादा जोर देने की ज़रूरत नहीं है। और आखिर में इसमें सिम ट्रे लगा ले।